एक हरा भरा जंगल था जहाँ तरह तरह के जानवर रहते थे। जंगल के पास एक बड़ा सा नीला समुंदर भी था जिसकी लहरें हमेशा किनारे से टकराती थी। उसी जंगल में रहता था नन्हा शेर जिसका नाम सिम्बा था। सिम्बा को जंगल और समुंदर दोनों से बहुत प्यार था। एक दिन उसने अपनी माँ से कहा, माँ, एक दिन मैं पूरे जंगल और समुंदर का राजा बनूंगा। माँ मुस्कुराई और बोली, राजा बनने के लिए ताकत से ज्यादा समझदारी और सबका ख्याल रखना जरूरी होता है बेटा। अगली सुबह सिम्बा अपने दोस्तों के साथ समुंदर के किनारे खेल रहा था। तभी उसने देखा कि समुंदर में बहुत कचरा बहकर आ रहा है, प्लास्टिक की बोतलें, जाल और गंदगी। सिम्बा ने कहा, दोस्तों, अगर समुंदर गंदा होगा तो यहाँ रहने वाले जीव कैसे खुश रहेंगे? हमें इसे साफ करना होगा। सिम्बा के दोस्त बंदर मोनू, तोता मीठू और समुद्री ऑक्टोपस ओलिव उसके साथ जुट गए। उन्होंने मिलकर कचरे को इकट्ठा किया और साफ किया। थोड़ी ही देर में किनारा चमचमाने लगा। मोनू बोला, वाह, अब ये जगह कितनी सुंदर लग रही है। सफाई के बाद एक छोटी सी कछुआ बच्ची रोती हुई सिम्बा के पास आई। मैं समुंदर में वापस जाना चाहती हूँ लेकिन रास्ता भूल गई हूँ, उसने कहा। सिम्बा ने अपनी माँ की बात याद की। राजा वो होता है जो सबकी मदद करे। उसने तुरंत कहा, चिंता मत करो, मैं तुम्हें तुम्हारे घर तक छोड़ दूंगा। सिम्बा और उसके दोस्त कछुआ बच्ची को लेकर समुंदर की ओर चल पड़े। रास्ते में उन्हें घने जंगल और तेज बहाव वाले झरने पार करने पड़े, लेकिन सबने मिलकर काम किया। जब वो समुंदर के पास पहुँचे तो उन्होंने देखा कि एक बड़ी लकड़बग्घा हियना कछुआ बच्ची को डरा रही थी। सिम्बा ने अपनी हिम्मत जुटाई और कहा, तुम्हें इस कछुए को तंग करने का कोई हक नहीं है। लकड़बग्घा हंसते हुए बोली, और तुम मुझे रोकोगे? एक नन्हा शेर। सिम्बा ने चालाकी से अपने दोस्तों की मदद ली। ओलिव ने अपनी टांगों से लकड़बग्घा को उलझा दिया और मोनू ने झाड़ियों से पत्थर फेंके। लकड़बग्घा डरकर भाग गई। कछुआ बच्ची खुशी खुशी समुंदर में लौट गई। सब जानवर सिम्बा और उसके दोस्तों की तारीफ करने लगे। एक बूढ़े हाथी ने कहा, सिम्बा, तुमने आज साबित कर दिया कि सच्चा राजा वही है जो दूसरों की मदद करे। आज से तुम हमारे जंगल और समुंदर के राजा हो। सूरज ढलते समय सिम्बा अपने दोस्तों के साथ पहाड़ी पर खड़ा था। समुंदर की लहरें और जंगल की आवाजें उसे सलाम कर रही थीं।